हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना चैनल रामवाण मेडिसिन में, जहां आपको हर प्रकार की दवाइयाँ तथा उसके यूजेस के बारे में बताते हैं। सो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे कफ सिरप के बारे में जो प्रेगनेंसी में एकदम सेफ है। कोई भी प्रेगनेंसी महिला उसे ले सकता है। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही मेडिकल से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, मार्केट में कई प्रकार का अंग्रेजी कफ सिरप उपलब्ध है। आपको ऐसा कोई भी कफ सिरप प्रेगनेंसी में नहीं लेना जिसमें एम्ब्रोक्सोल, टर्बुटालिन, गैनफेनिसिन, फेनिलैफ्रिन, सीफियम लिखा हो। दोस्तों, प्रेगनेंसी में आयुर्वेदिक कफ सिरप एकदम सेफ है। आप प्रेगनेंसी में आयुर्वेदिक कफ सिरप दे सकते हैं। आपको मेडिकल में कई आयुर्वेदिक कफ सिरप मिल जाएगा, जैसे कफ लीफ कफ सिरप जो ग्लोबल फार्मा द्वारा बनाया जाता है। दूसरा, कॉफलेट कफ सिरप जो हिमालय कंपनी द्वारा बनाया जाता है। झंडू कफ सिरप जो झंडू कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह कुछ आयुर्वेदिक कफ सिरप जो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।